वजीर खारजा एस जयशंकर ने बुध के रोज़ कहा कि चीन ने भारत को एल ए सी में बड़ी फ़ौज तैनात करने के लिए पाँच मुख्तलिफ वजाहतें दी हैं उन्होंने मजीद कहा कि दोतरफा मुहादों की इस खिलाफो रजी ने उनके ताल्लक को काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचा है जो अब पिछले तीस चालीस सालों में इसके सबसे मुश्किल मरहल पर है हम बहुत वाजा हैं कि एल ए सी के साथ अमन व आशती को बरकरार रखना बाकी तालुकात की तरक्की के लिए बुनियाद है आप सरहद पर अपनी सरगर्मी बड़ी हाल का सामना नहीं कर सकते और कहते हैं कि आइंदा दूसरे तमाम शबों में जिंदगी को आगे बढ़ाएं यह महज गैर हकीकी है उन्होंने कहा उन्होंने आगे कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे से दोनों अहदों के माबिन मतदत मुहादों पर इस अज़म के साथ माहदे किया गया था कि दोनों जमातें सरहदी इलाकों में बड़ी फ़ौज नहीं लाएंगी मशरक़ी लद्दाख में वादी गलवान में होने वाली झड़पों का जिक्र करते हुए जिसमें 20 हिंदुस्तानी फौजी और नामालूम तादाद में चीनी फौजी मारे गए थे जयशंकर ने कहा कि इस वाक़े ने कौमी जज्बात को यकसर बदल दिया